कुकिंग विद अम्मी जान में आप सबको खुश आमदीद कहती हूँ। आज मैं आपको बताने जा रही हूँ मिंट लेमनेड। बनाने का तरीका ये है, आपने एक जूसर ब्लेंडर का जग लिया है, इसमें 3 गिलास पानी डालें, उसमें 3 टेबल स्पून चीनी डालें। एक गड्डी पुदीना साफ करें, तमाम पत्तियों को इसमें डाल दें। चार टेबल स्पून लेमन टेंग डाल दें। अब इसमें आप 2 फ्रेश लेमन निचोड़ लें। तमाम चीज़ों को जो है ग्राइंड किया। गिलास के अंदर आपने क्यूब डाल दिया। क्यूब डालने के बाद अब आधा गिलास आपने इसमें जो ग्राइंड किए हुए लेमनेड है इसमें डाल दिया। आधा गिलास आप इसके अंदर 7 अप डालें। एक चुटकी आपने इसके अंदर ब्लैक सॉल्ट डालना। तैयार है। उम्मीद है कि आप लोगों को बहुत पसंद आए। अगर आपको ये ड्रिंक पसंद आए तो आप मुझे फीडबैक दें, ताकि मैं आइंदा आपको मज़ीद रेसिपीज़ ड्रिंक्स की बता सकूं। अब मज़ीद रेसिपीज़ के लिए किचन विद अम्मी जान को सब्सक्राइब करें।